अगर अपनी आंखों से ना देखता तो यकीन ही नहीं होता कि आजकल का काम इतना स्मार्ट हो चुका है। बस तैयार किया हुआ कंक्रीट मशीन पर डालो और ये मशीन सिर्फ 10 मिनट में पूरी दीवार पर प्लास्टर कर देती है। पुराने तरीके से हाथों से प्लास्टर करने के मुकाबले ये मशीन काम की स्पीड 6 गुना से भी ज्यादा बढ़ा देती है। साथ ही दीवार इतनी बराबर बनाती है कि गलती सिर्फ मिलीमीटर में रहती है। पुट्टी लगाना भी इतना स्मूथ होता है कि देखकर मजा आ जाए। सबसे ज्यादा कमाल टाइल लगाने में दिखता है। रोबोट अपने मैकेनिकल हाथ और रेड लाइट सिस्टम से टाइल को उठाकर बिल्कुल सही जगह पर फिट कर देता है। सच में एआई टेक्नोलॉजी ने मजदूरों को भारी मेहनत से राहत दी है। पहले जो काम 10 मजदूर करते थे, अब वही एक मशीन अकेले कर रही है। इससे काम तेज, क्वालिटी बेहतर, खर्च कम और समय की बचत हो रही है। भविष्य में ऐसे और भी स्मार्ट रोबोट काम करते नजर आएंगे।